나쁨 람병에도 없구마 레벨로 토톰도 없구마 지조로 바꿈시 सो गाइस देख सकते हैं सामने जो है ना एक दीवार जैसा है ना वही था चुंगथंग का डैम। ठीक है, मतलब था, अभी नहीं है, क्योंकि जो बाढ़ आया था तीस्ता में वो ये वाला डैम को भी तोड़ दिया। नो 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 Levanten! देखो चलो नदी जो दारू पी के आए आज क्या हो गया देखो इतना। देखो ये बारिश भी बहुत हो रहा है, हम जाने वाले आए, चट्टी भी नहीं है। देखो बारिश ऐसे काला काला, पहले ऐसे नहीं आया था। आज क्या होगा पता नहीं। एक घर को भी ले जा सकता है ये भाई लोग का घर, अपाचारे का घर को भरोसा नहीं है भाई। इंच का लाइसेंस नहीं होता है। देखो कितना बुरा बुरा आ रहा है, हवा भी बहुत आ रहा है, पानी भी बहुत आ रहा है। देखो ना भाई ये इधर पहुंच गए, हम तो डर गया रे भाई। देखो काला काला हो गया रे, यहाँ डर गया। देखो यहाँ पहुंच गया बाहर, अभी यहाँ पाल्टी होके आ सकता है, या इधर भी हो सकता है, कोई भरोसा नहीं है ना। अपाचारे उधर घूम रहे हैं। देखो उधर वो जहाँ पोस्टर टंगा है उसने अपाचारे जो घूम रहा है। देखो वहाँ देखो पूरा काला काला पूरा खत्म। Si jese ni kami tu dito. Wah, tu sok pukuling itu direct finish. Oso is namak don ba dukan don ba ka ya puk. Ay riski lo rasi hai. Rajur. ओसिम हमें खबर मिला कि जो चूलू और पितापुर का जो कनेक्टिंग ब्रिज जो पेट्रोल पंप के पास में है उनको बिगड़ने या टूटने का हमें सूचना मिला। दर्शकों इस वक्त पोलो कॉलोनी ना भी जो इलाका है यहाँ के कॉलोनी का पूरा हर घर में पूरा सिगिन रिवर इस कदर भर के जो पूरा तहस नहस कर दिया है और इतना पानी देख सकते हैं। सिगिन रिवर इस प्रकार है। तो कैमरा पर्सन अब थोड़ा दिखाइए जो जैसे कि ठंडा सीजन में ये जो काफी चौथा होता है ना इसका आकार, लेकिन इस वक्त देख सकता है पूरा जो माइटी सुबनसिरी रिवर जैसे पूरा इसका जो है भर गया है। तो काफी रिस्की भी है यहाँ पे खड़ा करना। तो देख सकते हैं अभी पूरा ब्रिज में लग रहा है। देखिए देखिए चला जाएगा आग से ब्रिज। तो गांव वाला लोग कोई भी ब्रिज का सामने प्रे रोना प्रे प्रे जोर से पकड़ो जोर से। Pulis sana wali. Two option.